ये देखिए मेरे भाइयों, ये जिला बलरामपुर डिस्ट्रिक्ट का है। यहाँ पर देखिए ऑल लाइव, यहाँ पर देखिए बड़े बड़े पत्थर गिर रहे हैं। आपको देखिए पत्थर गिर रहा है। आपको मैं जूम करके दिखा दे रहा हूँ। ये वहाँ पर बहुत खतरनाक बारिश हो रही है। ये बलरामपुर जिले का चरनगहिया गांव है। इसका पोस्ट तुलसीपुर पड़ता है। आइए हम दिखाते हैं इसको वीडियो। देखिए आप केवल पत्थर, ये देखिए पत्थर देखिए कितना तेज बारिश हो रहा है। आप देखिए इस पत्थर को देखकर आप दंग रह जाएंगे। ये देखिए मेरे भाइयों, ये पत्थर है, ऐसा पत्थर का बारिश हुआ है। बारिश को देखकर आप दंग रह जाएंगे। आइए देखिए, बना वीडियो बना रहे। बहुत पाथर हो गए नीचे कितना पत्थर पड़ रहा है मेरे भाइयों। आप देख लीजिए, नल के पास अपने जूम करके दिखाता हूँ। आप देखिए, ये सब केवल पत्थर है, ये सब केवल पत्थर है, बस और कुछ नहीं है। और पत्थर देख कर दिखाते हैं आपको। ये कौन वाले पे देखिए भैया, देखिए ये सब केवल पत्थर है और ये कुछ नहीं है, सिर्फ केवल पत्थर बस। अरे कोई पड़ गई तो मर गई है हमारी यार। ये देखिए टीले पे देखिए कितनी बड़ी पत्थर गिर रही है भैया। देखिए ये देखिए बनाते नहीं हो यार। देखिए तो पत्थर का बारिश देखिए, खाली पत्थर गिर रहा है भैया, तो बारिश पत्थर का ही हो रहा है। छपरे पे देखिए भैया, मैं छपरे पर दिखाता हूँ आपको। ये देखिए केवल पत्थर है, केवल पत्थर और कुछ नहीं है। ये देखिए पत्थर। खाली पत्थर का देखिए बारिश कितना, मौसम कितना ख़राब है। खड़ा हो जाओ, पत्थर बीन लाओ, पत्थर ले आओ। यूट्यूब पर दिखाई का भैया लोग का दिखाई दी। भैया मेरी वीडियो को कृपया लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मैं आपका छोटा भाई अंकित मिश्रा। देखिए भैया, ये देखिए लड़का गया है उठाने, कितना पत्थर है, बहुत पत्थर है भैया, बहुत ज़्यादा है। इधर लेके आ, कैमरे के सामने लेकर आ, कैमरे के सामने देखो भैया, ये लड़का लेकर आया है। ये देखिए पत्थर, ये केवल 10 मिनट में ही, देखिए 5 मिनट में ही ये कितना बारिश हो गया। और हम दिखाता हूँ भैया आपको अभी। देखिए अभी बारिश नहीं बंद हुई, पत्थर गिरना, अभी पत्थर गिर रहा है। अरे सारी आके यार मिसाइल इसके गार्ड सब कह दियो। हेलो ईशा का भाई।